नमस्कार दोस्तों, आज हम हाजिर हैं एक और नए घरेलू उपाय के साथ। आज हम बात करते हैं पुरानी खांसी हो या कफ हो गया हो, जैसे कफ निकल नहीं रहा है, बिल्कुल जाम हो गया है छाती के अंदर, तो इसका एक सचोट उपाय हम आपको बता रहे हैं जो 3-4 दिन में आपके कफ को रिलीज़ कर देगा और पूरा कफ निकल जाएगा। आप ये प्रयोग ज़रूर कीजिए और किसी को भी बता सकते हो। जैसे इसका सरल उपाय क्या है, आप एक चुटकी हल्दी ले लीजिए और जो सिंधा नमक, जिसको काला नमक भी बोलते हैं, वो एक चुटकी ले लीजिए। दोनों को मिक्स कर लीजिए और जो गर्म पानी होता है उसके अंदर डाल दीजिए। और जैसे थोड़ा उबालने के बाद थोड़ा ठंडा हो जाए, जितना हम पी सके उसके हिसाब से उसको थोड़ा ठंडा कर लीजिए और रात को सोते समय इसको एक गिलास में पी लीजिए। ऐसा आप 3-4 दिन करेंगे तो आपका जो भी पुरानी खांसी है वो बिल्कुल मिट जाएगी और जो आपका कफ छाती के अंदर जमा हो चुका है वो सब पूरा रिलीज़ हो जाएगा। तो आप ये प्रयोग कीजिए और इसका फ़ायदा उठाइए। तो नमस्कार दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें फॉलो कीजिए। थैंक यू।